दोस्तों नमस्कार, कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सब ठीक होंगे। दोस्तों एक बार फिर से स्वागत करते हैं आप सभी दोस्तों का एमके इलेक्ट्रॉनिक्स टेक्निकल गुरु यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों जैसा कि आज मेरे पास में एक सैमसंग का CRT टीवी आया हुआ है, प्लानो मॉडल, आप देख सकते हैं। और इसमें जो प्रॉब्लम है कि इसमें रिमोट काम नहीं कर रहा है। जैसा कि अभी आप देख सकते हैं, मैं ये सैमसंग का ही रिमोट ले रखा हूँ, हालांकि ये यूनिवर्सल है। ये आप देख सकते हैं सैमसंग सॉन्ग मतलब सैमसंग यूनिवर्सल। और ये रिमोट जब मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो कोई भी बटन अभी इसमें जो है काम नहीं कर रहा है। जैसे हमारा ये वीडियो मोड है, अभी टीवी मोड है, तो AV मोड पे करने के लिए हमारा ये वीडियो वाला बटन को क्लिक करना है। तो मैं जब क्लिक कर रहा हूँ तो आप देख सकते हैं यहाँ इंडिकेटर जो है यहाँ पे ये ब्लिंकिंग कर रहा है, यानी कि ये दर्शा रहा है कि रिमोट यहाँ पे काम कर रहा है। लेकिन रिमोट काम करने के बाद भी हमारा कोई भी फंक्शन इस पे स्क्रीन पे चेंज नहीं हो रहा है। जैसा कि मैं एक बार इसका रेड बटन मैं दबा करके देखता हूँ ऑफ़ होता है कि नहीं होता है, तो आप देख सकते हैं ऑफ़ नहीं हो रहा है। और ये यहाँ पे इंडिकेट कर रहा है कि हम रिमोट कैच कर रहे हैं, यानी रिमोट का कीबोर्ड को एक्सेप्ट तो ये कर रहा है, लेकिन ये रिमोट एक्सेप्ट करने के बाद भी स्क्रीन पे कोई हरकत नहीं हो रही है। ना ऑन ऑफ हो रहा है, ना इसका टीवी भी हो रहा है, ना वॉल्यूम का बटन काम कर रहा है, ना मेनू काम कर रहा है, कुछ भी नहीं काम कर रहा है। तो ये फॉल्ट जो हमारे पास में आया हुआ है, ये शायद बहुत कम देखने को मिलता है। तो आई होप कि ये वीडियो जो है आप सभी दोस्तों के लिए कार्यरत होने वाला है, नए पुराने सभी मैकेनिक के लिए। तो वीडियो को स्किप ना करें, पूरा वीडियो देखें। दोस्तों जब ये टीवी मेरे पास अभी आया है तो कस्टमर का कहना है कि इसमें साउंड का प्रॉब्लम है, और बाद में जाते जाते उसने ये भी बता दिया कि इसमें पिक्चर भी नहीं आ रही है। तो पिक्चर कैसे आएगा जब इसका AV मोड होता ही नहीं है? तो ये 2RC 3RC कॉर्ड लगाने के बाद भी इसमें पिक्चर और आवाज़ नहीं आएगी। तो मैंने अभी इसको निकाल लिया है। चलिए मैं टीवी को ओपन करता हूँ। पहले टीवी को ऑफ़ कर देते हैं और उसके बाद देखते हैं कि हमारा क्या फॉल्ट है टीवी के अंदर। तो दोस्तों हमने टीवी ओपन कर लिया है और उसके बाद में अब देखते हैं कि आखिर ऐसा क्या दिक्कत है जिसके वजह से ये रिमोट काम नहीं कर रहा है। और फॉल्ट को आपको मैंने अभी दिखा दिया है। कुछ लीडें हैं जिसको कि हम निकाल देते हैं, जैसे हमारा डिगोशिंग कॉइल का और साउंड का मैंने अभी निकाल दिया है। और इसको हम पहले किट को पलट के ये देखेंगे कि कहीं कोई क्रैकिंग तो नहीं है किट के अंदर। तो इसमें अगर हमारा रिमोट काम नहीं कर रहा है तो कीपैड तो काम करना चाहिए, क्योंकि मान लेते हैं 1 मिनट के लिए कि हमारा IR सेंसर जो है ये हमारा ख़राब है। अगर ये ख़राब है तो यहाँ क्या होगा, ये ब्लिंकिंग तो करेगा बट ये कैच नहीं करेगा रिमोट को। लेकिन अगर हमारा ये सेंसर ख़राब है तो यहाँ से हम जो कीपैड बटन दे रखा है उसको तो हम क्लिक करेंगे तो कुछ ना कुछ स्क्रीन पे हरकत होना चाहिए। चलिए करके देखते हैं। टीवी को हम सप्लाई दे दिए और सप्लाई देने के बाद टीवी मेरा ऑन हो चुका है। तो आप देख सकते हैं कि हमारा जो स्क्रीन है, जब मैं यहाँ कीपैड बटन पे हरकत कर रहा हूँ तो यहाँ कुछ काम कर रहा है, यानी कि यहाँ से काम कर रहा है, बस IR सेंसर इसका काम नहीं कर रहा है, यानी ऑफ़ हो गया। अब फिर से हमने ऑन किया
ऑन हो गया। और अब मैं एक और बटन को पुश करता हूँ, ये देखिए, यानी कि यहाँ से ये बटन हमारा काम कर रहा है, ये बटन काम कर रहा है, सिर्फ़ और सिर्फ हमारा ये IR नहीं काम कर रहा। अब इस पर क्या करना है, फिर से हम एक बार रिमोट से ऑफ़ करके ऑन करने की कोशिश करते हैं। हो गया ऑन, ऑफ भी हो गया, यानी कि खोलने के बाद में ये किट काम कर रहा है। चलिए हम आपको दिखाते हैं एक चीज़। अभी मैंने रिमोट से ऑफ़ करना चाहा तो ऑफ़ हो गया है, फिर से मैं ऑन करता हूँ, ये देखिए ऑन हो गया है, यानी कि IR सेंसर भी हमारा ठीक है। अब मैं ये भी करता हूँ, ये आप देख सकते हैं मैंने ये भी कर दिया है। और इसमें मैं कॉर्ड लगाता हूँ। चलिए हमने कॉर्ड लगा दिया है। कॉर्ड लगाने के बाद में आप देख सकते हैं इसका स्क्रीन जो है, ये साइज जो है इसका वर्टिकल साइज फैला हुआ है। खैर साइज़ को तो हम बाद में देखेंगे, अभी फ़िलहाल हमें साउंड का देखना है। जो हमारा साउंड मैंने फुल कर रखा है और रिमोट से टीवी का साउंड देख लेते हैं जो कितना है। तो टीवी का साउंड भी हमारा ठीक है, पिक्चर का क्वालिटी आप सुन सकते हैं, साउंड इसमें आ रहा है लेकिन कम साउंड आ रहा है। श्रीमद् भागवत दिव्य ज्ञान गंगा और जिसके साथ में कम साउंड आ रहा है, तो कम साउंड आ रहा है तो इसका क्या रीज़न हो सकता है हम अभी आपको बताते हैं। हमारा साउंड IC पे कितना वोल्ट आ रहा है पहले ये चेक करेंगे। यहाँ 14 वोल्ट सप्लाई आ रहा है। गेंदबाज अच्छी गेंदबाजी कर रहा हो तो इसको कम से कम मिनिमम 5 ओवर बाजी कर रहा। तो आपने एक चीज़ देख लिया ना, अगर हमारा मान लीजिए जो ये कैपेसिटर ख़राब हो तो यहाँ जो हम डायरेक्ट ग्रिड ले रहे हैं IC पे, तो ये साउंड बढ़ रही है, ये नहीं बढ़ना चाहिए। तो अब हम एक चीज़ देखते हैं कि अगर हम यहाँ से डायरेक्ट ग्रिड लेते हैं तो उस टाइम अगर हम रिमोट से कम करते हैं तो क्या रिमोट से कम होता है टीवी के रिमोट से? अगर हो जाता है तो हम एक वायर यहाँ से जम्पर लेकर के यहाँ जोड़ देंगे, हमारा प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, ज़्यादा हमें ट्रेस करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। चलिए हमने ये लगा these 5 or 6 option at the moment. Rohit tried to bowl only because there was a left-hander there. He bowled a couple of offs, and he's got another bowling option in anything, another left-arm spinner. यहाँ से जैसे ही मैंने कम करने की कोशिश किया तो जब लास्ट कम कर दिया तब जा कर के हमारा साउंड बंद हुआ है, और 1 पॉइंट बढ़ाऊंगा तो साउंड हमारा फुल हो जाएगा। जैसे गेंदबाजी करते हैं, यानी कि हमारा ये प्रोसेस नहीं चलने वाला है, ये हमारा आएगा यहाँ से, इस IC से साउंड हमारा प्रोसेसर में आ रहा है और प्रोसेसर से होते हुए हमारा जो है इस कनेक्टर पे आ रहा है। तो इसलिए इस कनेक्टर और प्रोसेसर के बीच में कहीं कोई चीज़ है जो कि हमें देखना है, और कनेक्टिंग जो है छूट रहा है या फिर कोई स्पेयर ख़राब है तो उसको चलिए ट्रेस करते हैं। तो हमें ये देखना है जो इसका जो ग्रिड आ रहा है वो यहाँ पे कहाँ आ रहा है, और इसका जो यहाँ से पॉइंट आ रहा है इस पे IC पे, वो कहाँ से रास्ते से किधर से आ रहा है। इन दोनों को ट्रेस करने के बाद हमें मेन प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मिलेगा। और उससे पहले हम क्या करते हैं, थोड़ा सा इसको थिनर से साफ़ कर देते हैं और फिर हम पॉइंट को चेक करेंगे।
तो दोस्तों आप देख सकते हैं मैंने इसको ट्रेस किया है प्रिंट को, और इस प्रिंट को ट्रेस करने के बाद में मुझे इस जगह पे एक पॉइंट मिला है जहाँ पे हमें वायर को कनेक्ट करने के बाद में साउंड आ गया है। और साउंड कैसा आया है मैं आपको एक बार दिखाता हूँ। ये जो कनेक्टिंग है ये हमारा यहाँ से हमारा आ गया है इस पिन पे, इधर से पिन नंबर 5 पे ये हमारा पॉइंट आया है, जो कि यहाँ पे हम एक जम्फर लगा करके और यहाँ से यहाँ लगा दिए हैं। और आपको मैं एक बार इसका साउंड सुनाता हूँ। सुन सकते हैं। तो और इसको अगर मैं एक बार डिस्कनेक्ट कर दूं तो उसके बाद में आपको मैं दिखाता हूं, जो ये आवाज़ हमारा बंद हो जाता है। इससे आपको भी ये संतुष्टि मिल जाएगी कि हाँ, ये देखिए जैसे ही मैंने हटाया ये आवाज़ हमारा बंद हो गया। तो इस तरह से इस पार्ट को हमने अभी ठीक किया है। तो आई होप कि आपको ये जानकारी पसंद आया होगा। जानकारी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फिर से मिलते हैं नए जानकारी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। थैंक्स फॉर वॉचिंग।